तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो गाइस, आपने बचपन में दो फ़ोन के बारे में सुना होगा, जिसमें दो कप की मदद से या फिर मैच स्टिक के बॉक्स की वजह से आपने सुना होगा। तो गाइस, में क्या होता है, इंसान जो होता है मुंह से बोलता है तो सेंसर कान से लगाता है तो उसकी वजह से आवाज़ सुनाई देती है। तो फाइनली गाइस, मैं इस कप को ट्राई करने वाला हूं, क्या ये सच्ची में काम करता है या फिर कैसे काम करता है। तो गाइस, बस इसके लिए मुझे एक और इंसान की जरूरत पड़ेगी, तो मैं एक इंसान को बुलाता हूँ। तो आज टीम वालों, ये लो। तो गाइस, मैंने उसका कप पकड़ा दिया है, वहाँ से दूर से बोलेगा और मैं यहाँ से सुनूंगा और मैं समझूंगा क्या उसकी आवाज़ मेरे तक पहुँच रही है या फिर नहीं पहुँच रही है। जाओ जाके वहाँ से बोलो। तो गाइस, वहाँ पे दूर में एक टीम का मेंबर खड़ा है और मैं यहाँ पर हूँ और मैं सुनूंगा क्या उसकी आवाज़ मुझ तक पहुँच पाएगी या फिर नहीं पहुँच पाएगी। तो वहाँ से कुछ बोलो। आज हमें खाली पेट ले आए हैं, आज यहाँ भूख लग रही है, ये हमसे वीडियो शूट करवा रहे हैं। हमें तो इनको बहुत सारा गुस्सा आ रहा है। गाइस, तो ये कह रहा है कि इसको बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, मैं इसे वीडियो शूट कर रहा हूँ, उससे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। यही बोला था ना। तो क्या करें, भूख लगी है। सो गाइस, जो बोल रहा है सुनाई दे रहा है। अब मैं फाइनली इसको बोलूंगा तो सुनाई देता कि नहीं देता है। तुम घर चलो, फिर तुमको बताता हो, ठप ठप पटके पटक के मारेंगे। मारेंगे। तो फाइनली गाइस को सुनाई दे रहा है कि मैं से बोला कि मैं घर में आके इसको मारूंगा। फाइनली मैं मारने वाला नहीं। तो गाइस, मैं फाइनली इसको आवाज़ सुना दी। तो क्या आपको आवाज़ सुनाई रही है? तो मैं माइक को उतार के माइक बोलता हूँ, कुछ बोलो वहाँ से। गाइस, इसको आवाज़ मुझे भी सुनाई दे रही है। ये बोला ले लो पुदीना, हाय हाय हाय। सो गाइस, यहाँ तक तो आवाज़ पहुँच गई। क्या ये आवाज़ पहाड़ी तक पहुँच पाएगी या फिर नहीं पहुँच पाएगी। तो गाइस, उस पहाड़ी तक कितना लंबा रस्सी लगेगा। तो गाइस, अब मैं रस्सी की लंबाई को बहुत ही ज़्यादा उस पहाड़ी तक बढ़ाने वाला हूँ और फिर उसकी आवाज़ को वहाँ तक सुनने की कोशिश करूँगा। तो रस्सी को बढ़ाओ लंबाई को। तो गाइस, मैंने इसे बड़ी रस्सी से जोड़ दिया। मैं इसे दूर लेके जाऊंगा और देखूंगा कितने दूर तक ये जा सकता है। जाओ, रस्सी को लेके बहुत दूर चले जाओ। Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise. तो गाइस, फाइनली हमने क्या किया, बहुत ही लंबा फोन बना लिया। आप वहाँ दूर देख सकते हो, दूर जो हमारे टीममेट खड़ा है हमारी आवाज़ को सुनने के लिए और बोलने के लिए। तो फाइनली गाइस, मैं अब कानों पे लगाऊंगा, उससे कुछ कहूँगा बोलने के लिए। क्या हुआ, मेरी आवाज़ को सुन पाएगा? तो गाइस, मैं माइक यहाँ पे लगाता हूँ, उनको बोलता हूँ कुछ बोलने के लिए। उधर से कुछ बोलो। हमारे वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन भी दबा दें। जल्द से जल्द हम लोग का 1 मिलियन सब्सक्राइबर कर दें। हेलो गाइस, थैंक यू। तो गाइस, फाइनली सुना उनकी आवाज़, आपको साफ साफ सुनाई दे रही होगी। तो गाइस, ये जो फोन था बचपन में हम लोग सीखा तो ये सच में आज पर काम करिए। तो गाइस, ऐसा फोन आप बिल्कुल बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको मन करे आप बिल्कुल भी बनाओ। तो गाइस, आप दूर देख सकते हैं, दूर वहाँ पे एक मेरा टीम मेंबर बैठा हुआ है। तो कभी मैं इसे बैठने के लिए बोलूँगा, कभी मैं खड़ा होने के लिए बोलूँगा, कभी मैं डांस होने के लिए बोलूँगा। तो गाइस, मैं फाइनली से खड़ा होने के लिए बोलता हूँ। खड़ा हो जाओ, खड़ा हो जाओ। गाइस, वो देखो, वो खड़ा हो गया। मतलब उसकी आवाज़, मतलब उसको मेरी आवाज़ वहाँ से सुनाई दे रही थी। अपना हाथ खड़ा करो। गाइस, उसने अपना हाथ खड़ा कर लिया, मतलब हाथ खड़ा करने के लिए बोला था। तो गाइस, मैं फाइनली से डांस करने के लिए बोलता हूँ, क्या वो डांस करेगा? अब डांस करो, ठुमका लगा, ठुमका। गाइस, फाइनली वो वहाँ पे डांस कर रहा है, मतलब ये फोन वहाँ तक काम कर रही है। तो गाइस, मैं क्या करूँगा, फाइनली रस्सी की लंबाई को नापूंगा और मैं देखूंगा रस्सी की लंबाई कितनी है। फाइनली जो है हम पास नापने के लिए यहाँ पे कुछ है नहीं, तो हमारा जो हाथ जो लगभग 1.5 फीट का, मैं फिर नापूंगा कितना होता है। धीरे धीरे चलते हुए आओ, धीरे धीरे चलते हुए आओ। तो क्या मैं नापना स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए, 1 2 3 Lately I've been high. I've been high. 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149 और 150। गाइस, जो रस्सी थी वो हमारे 150 हैंड्स के बराबर थी और हमारा जो हैंड है 1.5 फीट के बराबर है। तो अगर 150 × 1.5 फीट तो 225 फीट के बराबर होती है। तो गाइस, ये 220 फीट तक हमारी आवाज़ सुनाई दे रही थी। तो गाइस, हमारा मानना है कि रस्सी जो और भी लंबी होती है तो और भी आवाज़ सुनाई देती है। बस कंडीशन ये है कि रस्सी जो है कहीं मुड़नी नहीं चाहिए और कहीं पर टच बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो फाइनली गाइस, मैं सपोर्ट कर रहा हूँ कि हम आगे और भी बड़ा इस पर कप फोन बना सके और भी लंबी बना सके। तो फाइनली गाइस, वीडियो के लिए लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
ध्यान रखो, सुरक्षित रहो।